अस्सलामु अलैकुम माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप ऑल ऑफ यू विल बी गुड एंड एंजॉयिंग द बेस्ट स्टेट ऑफ योर हेल्थ। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। बिफोर प्रोसीडिंग टुवर्ड्स आवर लेक्चर, लेट्स हैव अ लुक ऑन टुडेज मोटिवेशनल कोट। वी नीड टू एक्सेप्ट दैट वी वॉन्ट ऑलवेज मेक द राइट डिसीजंस, that we will screw up royally sometimes, understanding that failure is not the opposite of success, it's part of success. My dear students, don't forget that all successful people have failed, but they did not stop after their failures. So do not be afraid of failure. It is a part of your road to success. In this slide, we will discuss about what are coordination compounds, coordination compounds versus double salts, classification of complexes, parts of complex compounds, components of complex compounds, central metal atom, ligands and its types, coordination number, coordination sphere, charge on coordination sphere, and finally your home assignment. Coordination compounds. The compounds which contain complex molecules or complex ions capable of independent existence are called coordination compounds or complex compounds. Such compounds are formed by the coordination of an electron pair donor to metal atom or ion. सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स की ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, दैट दे हैव द टेंडेंसी टू फॉर्म कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के अंदर एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल या कॉम्प्लेक्स आयन होता है जिसकी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस होती है। आगे मैं इसको एग्जाम्पल के साथ आपको एलैबोरेट करूँगी। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स का जो कॉम्प्लेक्स पार्ट है उसके अंदर दो चीज़ें हैं, एक मेटल एटम, प्रेफरेबली ट्रांजिशन एलिमेंट जिसका हम चैप्टर स्टडी कर रहे हैं, और उस मेटल एटम के साथ इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर्स मौजूद होते हैं। इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर्स जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेंगे टू द मेटल एटम थ्रू द कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड। तो आपने ये चीज़ माइंड में रखनी है कि कॉम्प्लेक्स पार्ट जो भी होगा, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स में लिखा हुआ होगा, और उसके अंदर दो चीज़ें हैं, वन इज़ द ट्रांजिशन मेटल एंड द अदर थिंग्स विच आर प्रेजेंट विद द ट्रांजिशन मेटल आर इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर विच इज़ नोन एज लिगेंड एंड इट इज़ मेकिंग कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड विद द मेटल एटम। Now the question arises that why transition elements they have the tendency to form coordination compounds. Transition metals form complex compounds which are called coordination compounds, and the reason is it is due to small and highly charged ions and vacant d orbitals of suitable energies. These vacant orbitals accept lone pairs from atoms, ions or molecules called ligands. दो कंडीशंस हैं, एक ये कि जो आपका ट्रांजिशन मेटल है वो स्मॉल और हाईली चार्ज हो, और दूसरा उसके पास अगर वेकेंट ऑर्बिटॉल्स मौजूद हैं जो कि एक्सेप्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर्स लिगेंड से। तो दीज टू आर द कंडीशंस विच मस्ट बी फुलफिल्ड बाय द ट्रांजिशन मेटल्स टू फॉर्म कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। A coordination compound consists of a complex ion and a counter ion. Coordination compounds के दो parts होते हैं, complex ion और counter ion. Complex ion contains a central metal cation bonded to one or more molecules or ions. Complex part के अंदर मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि उसमें एक आपका metal atom होगा, preferably transition element, और उसके साथ electron pair donors होंगे। तो ये वही बात की हुई है उन्होंने। Coordination compounds or complex compounds are a type of addition compounds. Complex compounds that have complex ions are called complex compounds. As the central metal ion in the complex ion forms dative or coordinate covalent bond with the species surrounding it,
complex ions are also known as coordinate ions, and hence the corresponding compounds are known as coordinate compounds. यानी ये जो आपका सेंट्रल मेटल एटम है मेटल आयन के साथ डेटिव बॉन्ड बना रहा होता है. डेटिव और कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड एक ही चीज़ है. डेटिव बॉन्ड भी कहते हैं कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड को. इसी वजह से कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन की वजह से ये जो कॉम्प्लेक्स आयन्स हैं इनको हम कोऑर्डिनेट आयन्स भी कहते हैं और ऑफकोर्स कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स भी कहते हैं. इस पिक्चर में आप देखें कि ये बीच में सेंट्रल मेटल एटम है और ये लिगेंड्स हैं एल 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 लिगेंड्स. ठीक है, दे आर एनायनिक और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स. न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं ये लिगेंड्स और एनायनिक भी हो सकते हैं. और इनका पर्पस क्या है कि दे आर डोनेटिंग द इलेक्ट्रॉन पेयर टू द सेंट्रल मेटल एटम थ्रू कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड या थ्रू डेटिव बॉन्ड. इसको हम डिस्कस करेंगे डिटेल से. अब हमने इस स्लाइड में डिस्कस करना है कि दो तरह के एडिशन कंपाउंड्स होते हैं, मॉलिकुलर कंपाउंड्स होते हैं या एडिशन कंपाउंड्स. वन इज़ द डबल सॉल्ट्स एंड द अदर इज़ द कोऑर्डिनेशन और कॉम्प्लेक्स कंपाउंड. इन दोनों का कंपैरिजन हमने इस स्लाइड में करना है. आपकी चैप्टर की एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन है दैट हाउ विल यू डिफरेंशिएट बिटवीन डबल सॉल्ट एंड कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, तो ये उसका आंसर है. इसमें आप दो चीज़ें ऐड करेंगे, एक डेफिनेशन और फाइनली आपने एग्जाम्पल ऐड करनी है और एग्जाम ये आपका कंप्लीट नोट तैयार हो जाएगा. डबल सॉल्ट्स दे यूजुअली कंटेन्स टू सिंपल सॉल्ट्स इन इक्विमोलर प्रोपोर्शंस. इसमें आप दो डिफरेंट सॉल्ट्स लेते हैं और वो सिंपल सॉल्ट्स हैं, कॉम्प्लेक्स नहीं, और उसके बाद उनको आप इक्विमोलर प्रोपोर्शंस में लेंगे. कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स द सिंपल सॉल्ट्स फ्रॉम विच दे आर फॉर्म्ड मे और मे नॉट बी इन इक्विमोलर प्रोपोर्शंस. इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इक्विमोलर ही लें, लेकिन इसमें है. Equimolar means same moles. They exist only in the solid state. In aqueous solution, they dissociate completely into ions. Complex compounds solid state में भी होते हैं, aqueous solution में भी होते हैं. This is because even in the solution, the complex ion does not dissociate into ions. Double salts में they are ionic compounds and do not contain any coordinate bond. Complex compounds, they may or may not be ionic, but the complex part is always containing coordinate bonds. The properties of the double salts are the same as those of its constituent compounds. Complex compounds mein aayega, the properties of the coordination compounds are different from its constituents. Yani jinse aapne banaya hua hai salt se, unse bilkul properties different ho jati hain once the complex compound is formed. Lekin isme jo प्रॉपर्टीज़ हैं वो सेम रहती. इन द डबल सॉल्ट्स द मेटल एटम्स शो देयर नॉर्मल वैलेंसी. लेकिन यहाँ पर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में मेटल आयंस टू टाइप्स ऑफ वैलेंसीज शो करता है, प्राइमरी और सेकेंडरी वैलेंसीज. इसको जो है वो आपने इसी तरीके से बस गेट कर लें. ये हायर क्लासेस में बीएससी के लेवल के ऊपर ये चीज़ें डिटेल से डिस्कस हुई हुई हैं कि प्राइमरी वैलेंसी क्या होती है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में और सेकेंडरी वैलेंसी में. अ डबल सॉल्ट लूजेस इट्स आइडेंटिटी इन द सॉल्यूशन और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स इट रिटेन्स इट्स आइडेंटिटी इन द सॉल्यूशन. अब यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स हमने स्टडी करने हैं और ये एक कॉम्प्लेक्स है पोटेशियम फेरोसाइनाइड K4FeCN होल 6. इसको हम कैसे बना रहे हैं और क्या है ये दो आपके पास सब्सटेंसेस हैं पोटेशियम साइनाइड और FeCN होल 2. इन दोनों को आपने मिक्स किया. आप देख रहे हैं कि इसमें इक्विमोलर नहीं लिए हुए, आपने मिक्स किया और आपके पास ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड आ गया. अब कैसे इसमें कॉम्प्लेक्स पार्ट कौन सा है, ये जो वट एवर इट्स रिटन इन द स्केयर ब्रैकेट्स इट इज़ द कॉम्प्लेक्स पार्ट. लाइक यू कैन सी ओवर हेयर कि पोटेशियम जो है वो सिंपल केटाइन है और बाकी वट एवर इट इज़ रिटन इन द कोऑर्डिनेशन सफ़ियर. कोऑर्डिनेशन सफ़ियर होता है ये स्केयर ब्रैकेट्स, ये कॉम्प्लेक्स पार्ट है. अब मैं अगर नेक्स्ट स्टेज में इसकी जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है इसकी आयनाइजेशन करती हूँ वाटर में, तो आप देखेंगे कि ये जो कॉम्प्लेक्स आयन है पूरा, ये पूरा का पूरा एज इट इज़ रहेगा, ये वाटर में जाके डिसोसिएट नहीं होता. इसकी अपनी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है. पोटेशियम ये 4 पोटेशियम्स हो गए और बाकी सारी चीज़ अलग हो गई.
इसके ऊपर चार्ज आया है -4, ये किस तरीके से आया कि एज यू नो दैट पोटेशियम हैज़ +1 चार्ज एंड देयर आर 4 पोटेशियम्स, तो +1 मल्टीप्लाई बाय 4 मीन्स देयर इज़ अ चार्ज ऑफ +4 ऑन पोटेशियम. तो इन ऑर्डर टू गेट न्यूट्रलाइज ऑल ऑफ दिस पोर्शन विल बी हैविंग चार्ज ऑफ -4, ताकि ये न्यूट्रल हो जाए. तो इस तरीके से आपने इस पूरी स्क्वायर ब्रैकेट्स वाले के कॉम्प्लेक्स पार्ट के ऊपर चार्ज असाइन कर दिया. क्लासिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस बाय द चार्ज ऑफ द कॉम्प्लेक्स साइन. मैंने आपको बताया कि वट एवर इट इज रिटन इन द स्क्वायर ब्रैकेट्स इट इज द कॉम्प्लेक्स पार्ट. इस कॉम्प्लेक्स पार्ट के ऊपर कोई ना कोई चार्ज भी होता है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर निकाल के दिखाया. यहाँ पर माइनस में चार्ज आ रहा है, लेकिन इट इज़ नॉट नेसेसरी कि आपके पास हर सिचुएशन में नेगेटिव साइन ही आएगा. देयर आर सिचुएशंस जब यहाँ पर कोई चार्ज भी नहीं आता एंड देयर आर सिचुएशंस जब पॉजिटिव में चार्ज आता है. तो डिपेंडिंग अपॉन द चार्ज ऑन द कॉम्प्लेक्स साइन इट इज़ डिवाइडेड इनटू वेरियस कैटेगरीज. केटायनिक के अंदर आप देखें कि कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर पूरा पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, ठीक है. केटायनिक एंड एनायनिक इस तरह से हो कि अगर दोनों चीज़ें आपकी कॉम्प्लेक्स पार्ट में हैं, एनायनिक तो ये आप देखें कि एनायनिक पोर्शन के ऊपर ये नेगेटिव चार्ज आ रहा है और न्यूट्रल पे कोई चार्ज नहीं होता, ठीक है. अच्छा, अब इसमें आपने ये जहन में रखना है कि हाउ विल यू कम टू नो कि केटायनिक कौन सा होगा. आपको नॉर्मली पता है कि नॉर्मल कंपाउंड्स में केटायन पहले लिखा जाता है और फिर एनायन, तो सेम इज़ द केस ओवर हेयर. अगर आपका स्क्वायर ब्रैकेट्स वाला पोर्शन पहले है और ये जो एनायनिक पोर्शन है जिसमें क्लोराइड हो सकता है, नाइट्रेट हो सकता है, सल्फेट हो सकता है, ये स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाहर लिखा हुआ है, तो दैट मींस के इट इज़ अ केटायनिक पार्ट. कॉम्प्लेक्स पार्ट इज़ द केटायनिक पार्ट. एंड इफ़ द वाइस वर्सा अकर्स कि अगर आपके पास शुरू में कोई सिंपल केटायन है और एंड में कोई स्क्वायर ब्रैकेट्स का पोर्शन लिखा हुआ है, तो ऑफकोर्स इसके ऊपर फिर नेगेटिव आएगा सिलसिला. और अगर आपके पास ये अंदर हम ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ द मेटल एटम और ये जो लिगेंड्स हैं इनके भी चार्जेस होते हैं, ये भी मैं आपको लेटर ऑन बताऊंगी, इन सब को सॉल्व करने के बाद ये अंदर ही सारा चार्ज ज़ीरो हो जाए तो ये न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स साइन बनता है. अ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड इज मोस्टली मेड अप ऑफ टू पार्ट्स, पॉजिटिवली चार्ज आइन और केटाइन एंड नेगेटिवली चार्ज आइन और एनाइन. फॉर एग्ज़ाम्पल ये जो हमने एग्जाम्पल अभी स्टडी की थी पोटेशियम फेरोसाइनाइड वाली, इसमें पोटेशियम +1 इट इज़ अ केटाइन और वट एवर वॉज रिटन इन द स्क्वायर ब्रैकेट वॉज एनाइन. अब दो सिचुएशंस हैं हमारे पास कि कॉम्प्लेक्स आइन एज केटाइन भी आ सकता है और कॉम्प्लेक्स आइन एज एनाइन भी आ सकता है. कुछ कॉम्प्लेक्सेस के अंदर जो पॉजिटिवली चार्ज आइन है वो कॉम्प्लेक्स आइन होता है, लाइक यहाँ पर टेट्रा अमीन कॉपर 2 सल्फेट का फॉर्मूला लिखा हुआ है. आपको मैंने शुरू की स्लाइड में बताया था कि जो आपकी कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर है वो एक ट्रांजिशन मेटल होता है, उसके अलावा जो चीज़ भी कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर होती है वो लिगेंड कहलाता है, वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है टू द सेंट्रल मेटल एटम. तो इसमें जो ये जो NH3 एट इज़ एक्टिंग एज अ लिगेंड और ये जो सल्फेट है ये लिगेंड नहीं है. क्यों लिगेंड नहीं है? क्योंकि ये आपने स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर नहीं लिखा हुआ. वट एवर इट इज़ रिटन ऑफ मतलब आउटसाइड द स्क्वायर ब्रैकेट्स इज़ नॉट अ लिगेंड, इट विल एक्ट एज एनाइन. अगर मैं इसको डिसोसिएट करूँगी तो ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स पार्ट ये अलग हो जाएगा और सल्फेट SO4 अलग हो जाएगा. आपको पता है कि सल्फेट के ऊपर चार्ज होता है -2, तो ऑफकोर्स न्यूट्रल करने के लिए इस पूरे कॉम्प्लेक्स आयन के ऊपर क्या चार्ज आ जाएगा? +2. इन द सेम वे कॉम्प्लेक्स आइन A9 के तौर पे जब बिहेव करेगा, तो आपने जब इसको डिसोसिएट किया तो मैंने आपको बताया था कि पोटेशियम आइन्स अलग हो गए, फिर आपने इसको बैलेंस किया तो 4 पोटेशियम आइन्स और ये कॉम्प्लेक्स पार्ट अलग. इस कॉम्प्लेक्स पार्ट के ऊपर जो चार्ज आ रहा है वो कैसे पता चल रहा है? कि आपके पास पोटेशियम, एक पोटेशियम पर +1 चार्ज है, तो एज देयर आर 4 पोटेशियम्स तो +4 चार्ज, और न्यूट्रल करने के लिए द होल ऑफ द कॉम्प्लेक्स आइन विल बी हैविंग -4 चार्ज. यहाँ पर ये देखिए कॉम्प्लेक्स कंपाउंड लिखा हुआ है, कॉम्प्लेक्स आइन लिखा हुआ है बेसिकली, क्योंकि इस पूरे के ऊपर चार्ज अपीयर हो रहा है, तो दैट मींस इट इज़ अ कॉम्प्लेक्स आइन. कॉम्प्लेक्स आइन की कॉम्पोजिशन बताई हुई है कि ये देखिए ये एक मेटल एटम है, इसके बाद ये जो NH3 इट इज़ अ पोलर मॉलिक्यूल और ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है ट्रांजिशन मेटल को.
ये जो सी एल है ये भी एक लिगेंड के तौर पे बिहेव कर रहा है, ये भी इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है. तो अ सेंट्रल मेटल एटम बॉन्डेड टू अ ग्रुप ऑफ पोलर मॉलिक्यूल और आयन इज अ कॉम्प्लेक्स मेटल कॉम्प्लेक्स एंड इफ द कॉम्प्लेक्स बियर्स अ चार्ज, जैसे यहाँ पर देखें कि इसमें कॉम्प्लेक्स के ऊपर एक चार्ज आ रहा है तो इट इज़ अ कॉम्प्लेक्स आयन. कंपाउंड कंटेनिंग कॉम्प्लेक्सेस आर कॉल्ड कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स. कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स के थ्री कॉम्पोनेंट्स हैं, अ पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज आयन विच इज़ नॉट कॉम्प्लेक्स, अ सेंट्रल मेटल एटम और आयन विच इज़ कंसिस्टेड ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट्स, और जो तीसरी चीज़ है दैट इज़ द इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर विच इज़ नेगेटिवली चार्ज, पॉजिटिवली चार्ज और न्यूट्रल, जिसको लिगेंड का नाम मैं दे रही हूँ. कॉम्पोनेंट्स ऑफ अ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, ये देखें कि आपके पास एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड लिखा हुआ है, इसमें जो स्क्वायर ब्रैकेट्स वाला पोर्शन है इट इज़ अ कॉम्प्लेक्स आयन. कॉम्प्लेक्स आयन के अलावा जो भी चीज़ होगी, जैसे यहाँ पर पोटेशियम है, वो काउंटर आयन के तौर पे बिहेव करेगा. सम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स डू नॉट कंटेन अ कॉम्प्लेक्स आयन, लाइक ये देखें ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, इसमें कोई कॉम्प्लेक्स आयन नहीं है. मोस्ट ऑफ द मेटल्स इन द कॉम्प्लेक्सेस आर ट्रांजिशन मेटल्स, यानी मोस्टली ट्रांजिशन एलिमेंट्स या ट्रांजिशन मेटल्स ही ये प्रॉपर्टी शो करते हैं. अब जो इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, पार्ट्स हैं, उनको हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे. पहला है सेंट्रल मेटल आयन. अ मेटल एटम और आयन इज यूजुअली अ ट्रांजिशन एलिमेंट, इट इज़ सराउंडेड बाय अ नंबर ऑफ लिगेंड्स. जैसे ये डिफरेंट एग्जांपल्स कोट की हुई हैं. फर्स्ट एग्जांपल में ये जो आपके पास ट्रांजिशन एलिमेंट है वो आयरन है. आपने स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जो चीज़ है उसको देखना है. ट्रांजिशन एलिमेंट उसके अंदर होगा, इंक्लोज्ड होगा स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर. यहाँ पर Fe प्लस टू इज द सेंट्रल मेटल आयन और सिक्स लिगेंड्स जो हैं ये सायानो ग्रुप ये इसको सराउंड कर रहे हैं. तो सायानो इज एक्टिंग एज अ लिगेंड. इन द सेकेंड एग्जाम्पल सेम थिंग, Fe प्लस थ्री इज द सेंट्रल मेटल आयन एंड सिक्स सायानो ग्रुप्स दे आर सराउंडिंग एंड दे आर बिहेविंग एज अ लिगेंड. थर्ड एग्जाम्पल में आपके पास कॉपर इज द ट्रांजिशन एलिमेंट एंड ये जो अमोनिया मॉलिक्यूल हैं फोर, दे आर एक्टिंग एज अ लिगेंड. इस एग्जाम्पल में सिल्वर इज़ द सेंट्रल मेटल आयन एंड अमोनिया इज एक्टिंग एज अ लिगेंड. टू मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया दे आर सराउंडिंग द सिल्वर मेटल. अब हम आते हैं लिगेंड्स पे. व्हाट आर लिगेंड्स? ठीक है, द टर्म लिगेंड कम फ्रॉम द लैटिन वर्ड लाइगर विच मीनिंग टू बाइंड द एटम आयन usually anions or neutral molecules which surrounds the central metal atom or ion by donating the electron pair is called ligand. yani jo electron pair donor hai usko ligand kehte hain. ye electron pair donor kis kis nature ka ho sakta hai? ye atom bhi ho sakta hai, ye ion bhi ho sakta hai, mostly anions hote hain, aur neutral molecule bhi ho sakta hai. और इसका पर्पस ये है कि इट विल डोनेट द इलेक्ट्रॉन पेयर टू द सेंट्रल मेटल एटम थ्रू कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड. एग्जांपल्स यहाँ पर दो कोट की हुई है, इसमें सायानो ग्रुप इट इज़ एक्टिंग एज द लिगेंड. नीचे वाली एग्जांपल में अमोनिया इज एक्टिंग एज अ लिगेंड. कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, दे कंसिस्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स आयंस, मेटल आयन विद अटैच्ड लिगेंड्स, काउंटर आयंस, एडिशनल आयंस और केट आयंस नीडेड फॉर द जीरो नेट चार्ज. ये जैसे यहाँ पर देखें आप, ये जो स्क्वायर ब्रैकेट्स में पोर्शन है ये कॉम्प्लेक्स आयन है और इसके अलावा जो यहाँ पर मौजूद है न्यूट्रल करने के लिए चार्ज को, वो काउंटर आयन है. इन वाटर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स बिहेव लाइक इलेक्ट्रोलाइट्स, द कॉम्प्लेक्स आयन एग्जिस्ट एज द केट आयन एंड थ्री क्लोराइड आयन्स आर सेपरेट. काउंटर आयन कॉम्प्लेक्स आयन भी हो सकता है, लाइक अगर इस तरह का अगर आपको कोई कॉम्प्लेक्स दिया हुआ है जिसमें दोनों आयन्स को उन्होंने ब्रैकेट्स में इनक्लोज किया हुआ है, तो आप देखें कि वन कॉम्प्लेक्स आयन इज बिहेविंग एज अ केट आयन एंड वन इज बिहेविंग एज एन एन आयन. तो ऐसी सिचुएशन में काउंटर आयन कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है. टाइप्स ऑफ लिगेंड्स, लिगेंड्स कैन बी एन आयन्स, केट आयन्स और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स. अब हमने लिगेंड्स की क्लासिफिकेशन स्टडी करनी. लिगेंड्स जितने इलेक्ट्रॉन पेयर्स डोनेट करेंगे उस हिसाब से हमने इसकी क्लासिफिकेशन की हुई है. मोनोडेंटेट लिगेंड्स, बाइडेंटेट लिगेंड्स एंड ट्राइडेंटेट लिगेंड्स एंड सो ऑन. डिपेंडिंग अपॉन द नंबर ऑफ डोनेटेबल इलेक्ट्रॉन पेयर्स, लिगेंड्स आर ऑफ मेनी टाइप्स. मोनोडेंटेट की जो टर्म है दैट मीन्स वन टर्थ, मीन्स के वन बाइंडिंग साइट है इसकी.
ये एक एटम से ही बाइंड करता है. सच लिगेंड्स हैव द एबिलिटी ऑफ डोनेटिंग वन इलेक्ट्रॉन पेयर. सच लिगेंड्स मे बी नेगेटिवली चार्ज और मे बी न्यूट्रल. यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल्स कुछ कोट की हुई हैं. नेगेटिवली चार्ज लिगेंड्स जो कि मोनोडेंटेट हैं, मीन्स दे हैव द एबिलिटी टू डोनेट अ सिंगल इलेक्ट्रॉन पेयर टू द सेंट्रल एटम. फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आयोडो हाइड्रोक्सो सायानो. न्यूट्रल लिगेंड्स में कोई चार्ज नहीं होता और इनके पास लोन पेयर्स होते हैं सेंट्रल मेटल एटम पर जो डोनेट हो सकते हैं, वाटर अमोनिया एंड कार्बनल. बाइडेंटेट लिगेंड्स. बाइडेंटेट लिगेंड्स हैव टू डोनर एटम्स. एक ही मॉलिक्यूल की टू डोनर साइट्स हैं जहाँ से पॉइंट्स ऑफ अटैचमेंट हैं जहाँ से ये डोनेट करता है इलेक्ट्रॉन पेयर्स. इसको बाइडेंटेट कहते हैं. यहाँ पर भी एग्जाम्पल्स कोट की हुई हैं. CO3-2, SO4-2, COO होल ट्वाइस. ये ऑक्सीलेटो है, ये सल्फेटो कार्बोनेटो, ये हाइड्रोजीन है NH2NH2, और ये NH2CH2CH2NH2. इट इज़ द इथाइल इथिलीन डायमीन, इथिलीन डायमीन. अब यहाँ पर अगर हम देखें इनके तीनों के स्ट्रक्चर्स तो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताती हूँ. हाइड्रोजीन के अंदर ये जो दो नाइट्रोजन हैं इन पर लोन पेयर होता है और ये एक हाइड्रोजीन मॉलिक्यूल इन दो जगह से बाइंड करता है. ये जो आपके पास इथिलीन डायमीन है इसमें दो नाइट्रोजन एटम्स मौजूद हैं और इन दोनों जगहों से पॉइंट ऑफ अटैचमेंट होती है सेंट्रल मेटल एटम की. लाइक दिस, दिस इज द इथिलीन डायमीन. और ये जब मेटल एटम को दो जगहों से पॉइंट ऑफ अटैचमेंट से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा तो आप ये देखें एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है. इस तरह के जो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं ये बहुत स्टेबल होते हैं ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ दीज रिंग. शोन बिलो इज द डायग्राम ऑफ इथिलीन डायमीन. द ब्लू नाइट्रोजन एटम्स ऑन द एजेस ईच हैव टू फ्री इलेक्ट्रॉन्स दैट कैन बी यूज टू बाउंड टू अ सेंट्रल मेटल एटम और आयन. अब ये बाकी तीन जो मैंने आपसे कहा था कवर करूंगी, कार्बोनेट सल्फेट एंड ऑक्सीलेट, इनके स्ट्रक्चर्स यहाँ पर ड्रॉ किए हुए हैं और आपको पॉइंट ऑफ अटैचमेंट भी क्लियर की हुई है कि कार्बोनेट के अंदर ये दो जो हैं यहाँ से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट होता है दो जगहों से एक मॉलिक्यूल में एक आयन में. सल्फेट यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है दो ऑक्सीजन पे, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा. ये ऑक्सीलेटो पर दो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट उन्होंने आपको शो किए हुए, तो दे आर बाइडेंटेट लिगेंड्स. नेक्स्ट है ट्राइडेंटेट लिगेंड्स. दे हैव थ्री डोनेटेबल इलेक्ट्रॉन पेयर्स. ये तीन इलेक्ट्रॉन पेयर्स एट अ टाइम डोनेट करते हैं. ठीक है, यहाँ पर एग्जांपल कोट की हुई है इथिलीन डाई इथिलीन ट्राई अमीन. ये देखिए कि ट्राई अमीन इसलिए क्योंकि यहाँ पर तीन NH ग्रुप्स आ रहे हैं, NH2 टर्मिनल पे होगा बीच में NH, और ये दो इथिलीन आ रहे हैं तो डाई इथिलीन ट्राई अमीन. और इसमें तीन नाइट्रोजन एटम्स हैं जो लेबल भी हुई हुई हैं और इन तीनों नाइट्रोजन एटम्स से ये अपना इलेक्ट्रॉन पेयर सेंट्रल मेटल एटम को डोनेट कर सकता है, करता है. तो दैट्स व्हाई इट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ ट्राइडेंटेट लिगेंड. नेक्स्ट है हेक्साडेंटेट लिगेंड. जैसे नाम से जाहिर है दोज लिगेंड्स विच हैव सिक्स डोनेटेबल इलेक्ट्रॉन पेयर्स. इसकी फेमस एग्जाम्पल है इथिलीन डायमीन टेट्राएसीटेट. इथिलीन डायमीन टेट्राएसीटेट की जो एब्रीविएशन है दैट इज EDTA. इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है और यहाँ पर आपको सिक्स बाइंडिंग साइट्स उन्होंने शो की हुई है कि फोर तो ये ऑक्सीजन हो गई जो टर्मिनल पे हैं और ये दो नाइट्रोजन एटम्स पे जो लोन पेयर नज़र आ रहे हैं ये, यानी इन सिक्स साइट्स से ये EDTA मेटल एटम के साथ बॉन्ड बना सकता है. नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन नंबर और लाइगेंसी. इट इज़ द टोटल नंबर ऑफ द एटम्स ऑफ द लिगेंड्स दैट कैन कोऑर्डिनेट टू द सेंट्रल मेटल एटम और आयन. न्यूमेरिकली कोऑर्डिनेशन नंबर रिप्रेजेंट्स द टोटल नंबर ऑफ द केमिकल बॉन्ड्स फॉर्म बिटवीन द सेंट्रल मेटल एटम और आयन एंड द डोनर एटम्स ऑफ द लिगेंड्स. यानी जितने लिगेंड्स आपके पास एक होंगे किसी भी कॉम्प्लेक्स के अंदर जो सराउंड कर रहे हैं सेंट्रल मेटल एटम को, वो उसकी लाइगेंसी है, वो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर है. यहाँ पर हम एग्जांपल्स देखते हैं. फर्स्ट एग्जांपल में इन K4FeCN होल 6, यहाँ पर आपने स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर देखना है बच्चों. लिगेंड हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर होगा ट्रांजिशन मेटल के साथ, आपने स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाहर नहीं काउंट करना. अच्छा, यहाँ पर ये देखें कि Fe के साथ कितने सायानो ग्रुप्स वो हुए हुए हैं, तो दे आर 6. तो इसका मतलब है कि कोऑर्डिनेशन नंबर या लाइगेंसी ऑफ दिस पर्टिकुलर कॉम्प्लेक्स इज 6. इन सेकेंड एग्जाम्पल कॉपर +2 के साथ 4
लिगेंड्स अटैच हुए हुए हैं तो कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ कॉपर प्लस टू इज 4. इन दिस पर्टिकुलर केस द कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ सिल्वर इज 2. इन दिस पर्टिकुलर केस इट इज 4. ओके, यहाँ पर प्लस वन साइन भी होगा थर्ड कॉम्प्लेक्स आयन के अंदर जो यहाँ पर मिसिंग है, तो काइंडली इसको करेक्ट कर लें. अच्छा जी, इसमें बताना आपको ये था कि जो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हैं वो दो चीज़ें हैं, एक ट्रांजिशन मेटल और एक लिगेंड. ठीक है, लिगेंड वट एवर इज अदर देन द ट्रांजिशन मेटल इज द लिगेंड. यानी यहाँ पर जो मैंने एग्जांपल्स कोट की हुई हैं उसमें तो बाय चांस आपके पास सिंपल केस है, लेकिन देयर आर सिनेरियोज जिसमें दो या तीन डिफरेंट तरह के लिगेंड्स एक ही कॉम्प्लेक्स में हैं. तो आपने ये जहन में रखना है कि ट्रांजिशन एलिमेंट के अलावा वट एवर इट इज़ इन द स्क्वायर ब्रैकेट्स दे आर लिगेंड्स. नेक्स्ट इज कोऑर्डिनेशन स्फीयर. द सेंट्रल न्यूट्रल मेटल एटम और आयन अलॉन्ग विद द लिगेंड्स इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन स्फीयर. इट इज़ यूजली प्लेस्ड इन द स्क्वायर ब्रैकेट्स. स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जो भी चीज़ है दैट इज़ कोऑर्डिनेशन स्फीयर. उस पर सेंट्रल मेटल एटम या आयन भी होता है और साथ में दूसरी चीज़ होती है लिगेंड. इट मे बी पॉजिटिवली चार्ज, नेगेटिवली चार्ज और न्यूट्रल. यहाँ पर आप देखें एग्जाम्पल्स कोट की हुई है. इसमें जो आपके पास ये फर्स्ट एग्जांपल है इसमें कोऑर्डिनेशन स्फीयर को उन्होंने अलग करके आपको दिखा दिए. उसके ऊपर चार्ज भी निकालना मैंने आपको भी बताया था कि यहाँ पर पोटेशियम पर प्लस फोर चार्ज हो जाएगा तो इस पूरे कॉम्प्लेक्स पार्ट पर माइनस फोर हो जाएगा. सेकंड एग्जांपल में आप देखें कि सल्फेट जो है उसके ऊपर माइनस टू चार्ज होता है, तो वट एवर इट इज़ रिटन इन द स्क्वायर ब्रैकेट्स इट विल बी हैविंग प्लस टू चार्ज एंड दिस इज़ द कोऑर्डिनेशन स्फीयर. थर्ड एग्जाम्पल में आपका पोटेशियम पर प्लस थ्री चार्ज आ जाएगा क्योंकि एक पोटेशियम पर प्लस वन है, तो वट एवर इज़ रिटन इन द स्क्वायर ब्रैकेट्स विल बी हैविंग माइनस थ्री चार्ज और ये पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर है. लास्ट एग्जाम्पल में आपके पास ये पूरी जो वो अंदर स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर लिखा हुआ है इट इज़ द कोऑर्डिनेशन स्फीयर ऑफ दिस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड. नेक्स्ट है चार्ज ऑन द कोऑर्डिनेशन स्फीयर. आप कैसे फाइंड आउट करते हैं ये मैंने आपको अभी थोड़ा बताया भी था कि इट इज़ द अलजेब्रिक सम ऑफ द चार्जेस प्रेजेंट ऑन द सेंट्रल मेटल एटम एंड द टोटल चार्ज ऑन द लिगेंड्स. यानी ये जो अंदर स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जो भी है इन सब का अलजेब्रिक सम करें तो हमारे पास ये आ जाता है ओवरऑल चार्ज. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ट्रांजिशन मेटल का चार्ज पता है, अगर आपको लिगेंड्स का चार्ज पता है, तो आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं लाइक दिस. ठीक है, अब जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल, ये जो एग्जांपल कोट की हुई है इसमें आपको तीन चीज़ें बताई हुई हैं, दो चीज़ें बताई हुई हैं, एक ओवरऑल चार्ज भी बता दी है कि ओवरऑल पे चार्ज इतने और जो आपका लिगेंड है उसके ऊपर चार्ज भी आपको पता है, लेकिन कॉपर पे ट्रांजिशन एलिमेंट पे चार्ज आपने फाइंड आउट करना है. तो वो आपने कैसे निकाला, आपने अलजेब्रिक सम किया है. यानी यहाँ पर अमोनिया इज़ अ न्यूट्रल लिगेंड तो इट विल बी हैविंग ज़ीरो चार्ज. ये भी हम अगली स्लाइड में इंशाल्लाह ताला डिटेल से डिस्कस करेंगे. और ओवरऑल चार्ज प्लस टू है तो ऑफकोर्स कॉपर पर क्या चार्ज आ रहा है कि प्लस टू चार्ज ओवरऑल हो जाए, तो कंट्रीब्यूशन अमोनिया का चूंकि यहाँ ज़ीरो है तो प्लस टू चार्ज ही कॉपर का होगा. तो नोइंग द चार्ज ऑन द कॉम्प्लेक्स आयन एंड द चार्ज ऑन ईच लिगेंड वन कैन डिटरमिन द ऑक्सीडेशन नंबर फॉर द सेंट्रल मेटल एटम. अब यहाँ पर आपको बाकी सारी चीज़ें बता दी गई हैं, लिगेंड्स के ऊपर चार्जेस और क्रोमियम पर चार्जेस आपको पता है, तो आप ओवरऑल के ऊपर जो चार्ज है वो फाइंड आउट कर सकते हैं. लाइक क्रोमियम पर प्लस थ्री है, वाटर न्यूट्रल लिगेंड है बिल्कुल अमोनिया की तरह, तो इट इज़ हैविंग अ ज़ीरो चार्ज, तो फोर मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो इज़ ज़ीरो. प्लस टू मीन्स यहाँ पर ये क्लोरो के दो एटम्स हैं तो इसलिए टू यहाँ पर होगा, और एक पर माइनस वन चार है तो माइनस वन. इन सबको जब आप अलजेब्रिक सम करते हैं तो यू विल गेट प्लस वन. दैट मीन्स दैट द होल कॉम्प्लेक्स पार्ट इज़ हैविंग द चार्ज ऑफ प्लस वन. यहाँ पर भी एक एग्जांपल कोट की हुई है पोटेशियम फेरोसाइनाइड की, जिसमें उन्होंने आपको बताया कि चार्जेस ऑन ईच लिगेंड इज़ माइनस वन, तो एज देयर आर सिक्स आयनो ग्रुप्स तो माइनस सिक्स चार्ज इस पर हो गया. पोटेशियम पर चार्ज आपको पता था प्लस फोर है और ओवरऑल इसके ऊपर माइनस फोर आ रहा है, तो मुझे बताएं जब माइनस सिक्स आयनो ग्रुप पर है तो वट चार्ज विल बी ऑन ट्रांजिशन एलिमेंट. तो माइनस सिक्स प्लस टू करके आपका माइनस फोर चार्ज, सॉरी प्लस टू चार्ज आपका आयरन पर आ रहा है. इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपका ओवरऑल चार्ज माइनस फोर यहाँ पर आ जाता है.
That's all for today. Girls, there is a home assignment for you people. Differentiate between double salts and coordination compounds. Define ligand C with examples. What are tridentate and hexadentate ligands? Quote examples. गर्ल्स आपने ये लेक्चर बहुत केयरफुली सुनना है और ये जो चार्जेस फाइंड आउट करने की बात मैंने आपको बताई है ये आपको हम इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट स्लाइड जो होगी उसमें और डिटेल से करेंगे. अभी बेसिक लेवल पे कुछ चीज़ें आपसे शेयर की हैं तो काइंडली गो थ्रू देम ऑल और आई विल सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू. स्टे होम, स्टे सेफ.